हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका फिर से एक बार मेरे चैनल पर। ठंड का मौसम है और ठंड में हम सब सर्दी जुकाम खांसी बुखार से बहुत ही परेशान रहते हैं। आज मैं बनाऊंगी काढ़ा। तो ये काढ़ा सर्दी जुकाम से बचने में मदद करेगा। मैं ये काढ़ा अक्सर अपने घर पे बनाती हूँ, तो मैंने सोचा आपके साथ इसकी रेसिपी शेयर करती हूँ। अगर आपको मेरी ये रेसिपी हेल्पफुल लगे तो लाइक का बटन क्लिक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। और आप ये काढ़ा अपने बच्चों को भी पिला सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी को। तो काढ़ा बनाने के लिए मैंने सबसे पहले लिया है तुलसी पत्ते, 8 से 10 पत्ते लिए हैं मैंने। और उसके बाद ये काली मिर्च, 5 काली मिर्च ली है। उसके बाद 2 अदरक के टुकड़े, और इसके बाद 3 छोटी इलायची, और ये लौंग लिए हैं मैंने, 3 लौंग लिए हैं, और ये तेज पत्ता, और ये 2 दालचीनी, और थोड़ी सी गुड़, और अजवाइन लिए हैं, और थोड़ा सा काला नमक। तो अब मैंने ली है ओखली, और ओखली में मैं ये मसाले पीसूँगी। सबसे पहले मैंने इसमें डाली है इलायची। इलायची के बाद मैंने डाले हैं काली मिर्च, दालचीनी के जो 2 टुकड़े वो डाले हैं, और अब ये लौंग डाले हैं। और इन सबको हम कूट लेंगे, बारीक कूटना है। तो नेक्स्ट अब मैं इसमें डालूँगी अदरक का टुकड़ा, और जो तुलसी के पत्ते लिए हैं मैंने वो डालूँगी, और इनको भी अब हम बारीक कूट लेंगे। और जो तेज पत्ता, अजवाइन और काला नमक, उसको हम अभी नहीं डालेंगे, उसको हम बाद में डालेंगे। तो ये हमारा मिश्रण तैयार हो गया है। इसको मैं एक प्लेट में निकाल दूँगी। तो चलिए गैस को ऑन करते हैं और पैन लेंगे एक स्टील का, और उसमें हम डालेंगे पानी। पानी आप अपनी चॉइस के हिसाब से कम ज़्यादा डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पे 3 कप पानी का यूज़ किया है। तो पानी थोड़ा सा गर्म हो गया है, तो इसमें मैंने डाले हैं तेज पत्ता। अब नेक्स्ट मैं इसमें ऐड करूँगी ये मिश्रण जो मैंने कूट के रखा था। अब हम इसे अच्छे से मिलाएंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे अजवाइन, जिनको मैंने हाथों से क्रश कर लिया था। और नेक्स्ट अब हम डालेंगे गुड़। गुड़ डालने के बाद अब हम गैस की फ्लेम को हाई कर देंगे, और अब हम इसे लगातार चलाते जाएंगे जब तक हमारी गुड़ अच्छे से पिघल नहीं जाती। तब तक हम इसे लगातार हाथों से चलाते जाएंगे इस तरह से। और इसे अब हम हाई फ्लेम पर उबलने देंगे। जब तक ये अच्छे से उबल नहीं जाता तब तक हम गैस की फ्लेम को हाई रखेंगे। काढ़े में अच्छे से उबाल आ गया है। अब हम गैस की फ्लेम को लो कर देंगे, और अब हम इसे 8 से 10 मिनट तक पकाएंगे। 8 से 10 मिनट हो चुके हैं। अब मैं इसमें डालूंगी थोड़ा सा काला नमक, और इसे भी अब हम अच्छे से मिक्स कर देंगे और 1 मिनट तक पकने देंगे। हमारा काढ़ा लगभग तैयार हो चुका है, ये देखिए। और काढ़ा तैयार होने के बाद लगभग 1.5 कप के बराबर रह गया है, और इसमें मैंने डाले थे 3 कप, तो इसकी क्वांटिटी 1.5 कप के बराबर रह गई है। तो अब हम इसे चाय छलनी से छान लेंगे। इस काढ़े बनाने के लिए मैंने जितने भी इंग्रेडिएंट्स यूज़ किए हैं वो आपके कोल्ड कफ फीवर में बहुत ही हेल्पफुल है। तो आप ज़रूर इस काढ़े को ट्राई कीजिए। और विंटर में तो काढ़े की बहुत ही ज़रूरत होती है, तो आप इसे अपने घर पे बनाइए। और सर्दी जुकाम खांसी से बचने के लिए ये बेस्ट ऑप्शन है। और इस काढ़े को हम गर्मा गर्म पियेंगे, क्योंकि इसका टेस्ट भी बहुत ही अच्छा होने वाला है, क्योंकि हमने इसमें गुड़ का यूज़ किया है, काला नमक का यूज़ किया है, तो इससे इसमें बहुत ही अच्छे फ्लेवर्स आते हैं। आप ज़रूर इस काढ़े को ट्राई कीजिए, और आप देखिएगा आपका सर्दी जुकाम खांसी चुटकियों में गायब हो जाएगा। और अगर आपको मेरी वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में।